भाई इन्होंने भी खोला हुआ है सिस्टम। अब एक दफ़ा हम चेक करते हैं। ये खड़क हल्की सी, ये शीट की है, ये अब नहीं है। हेलो बॉयज़, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब खैर से होंगे। सो मैं जा रहा था सुजुकी मोटर्स पे। एक छोटा सा मसला आ गया था इस पर, सुजुकी ऑल्टो VXR में। तो मैंने कहा ज़रा इस पर एक वीडियो बना लेते हैं और आप लोगों को भी ज़रा इशू तो बता दूं कि क्या है। सबसे पहले तो इसी ऑन करें, गर्मी बहुत है। अच्छा, इशू ये है, और ये इशू कॉमन है तकरीबन तमाम ऑल्टोज़ में कॉमन है। वो ये कि जिसका जो लेफ़्ट वाला स्पीकर है वो खड़कता है, उसमें किसी मतलब अजीब सी कोई खड़क की आवाज़ आती है। मैं भी आप लोगों को बता भी देता हूँ, अगर उस पर मुझे कॉपीराइट क्लेम ना आया तो आप लोगों को आवाज़ आ जाएगी। ये आप देखें, और ये जो साउंड है, ये अगर आप इस जाली को प्रेस करेंगे तो ये आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। और अभी मैं छोड़ूंगा, ये आप देख रहे हैं। तो ये इसमें एक इशू है थोड़ा सा। अब हम लोग जाते हैं सुजुकी मोटर्स पे और फिर वहाँ जाके देखते हैं क्या ये क्लेम करते हैं। स्पीकर का इशू तो नहीं है, इतना मुझे पता है। स्पीकर का इशू नहीं है इसमें अगर इशू है तो वो सिर्फ और सिर्फ इसकी पैकिंग का है। प्रॉपरली पैक हमें कर दें ताकि हम लोग इसको एंजॉय कर सकें, इसकी साउंड को। दूसरा ये कि अब मुझे पता है लोग कमेंट्स में कहेंगे कि आप अच्छे स्पीकर दी चेंज करा लो। स्पीकर चेंज कराने हैं, ऑब्वियसली कराने हैं, लेकिन अभी जाके वहाँ से उनसे ये भी पूछ लेंगे कि वारंटी पे इशू तो नहीं पड़ता कोई अगर हम स्पीकर चेंज कराते हैं, पिछले दरवाज़ों में भी स्पीकर लगाते हैं। एक वो चीज़ हम कंफर्म करेंगे, और सेकेंडली हम इन्हीं स्पीकर्स की पैकिंग कर लेंगे। या पैकिंग देखते हैं वो करके भी देते हैं कि नहीं। सो वाई सुजुकी मोटर्स मुजफ्फराबाद हम लोग पहुंच गए हैं। I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going. विकास भाई कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम सर। क्या ठंडे सर? सबसे पहले तो ये ब्लॉग एक बन रहा है हमारा, ब्लॉग बन रहा है, ठीक है। दूसरा ये है कि दूसरा ये है कि इसका जो लेफ्ट वाला स्पीकर है ना वो खड़क है, उसमें हर ऑल्टो में आ रही है बस। हाँ, उसकी बात है। वैसे स्पीकर तो ठीक लग रहा है मुझे, जब हम दबाते हैं जाली को आवाज़ बंद हो जाती है। आपको चेक करा दे तो वो हर ऑल्टो में मसला है। अच्छा मैं Through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
जब जैसे हम जाली प्रेस करते हैं ना तो आवाज़ ठीक हो जाती है। भाई इन्होंने अभी खोला हुआ है सिस्टम, अब एक दफ़ा हम चेक करते हैं। ये खड़क हल्की सी, ये शीट की है, ये अब नहीं है। अब तो नहीं है ना, अब मैंने हाँ अब नहीं है, अब नहीं ये भी चेक करा लेते हैं। सो बॉयज़ आपने देखी वीडियो, वो काफ़ी हमने कोशिश की, जो इलेक्ट्रिशियन थे उन्होंने काफ़ी कोशिश की। लेफ़्ट वाला जो स्पीकर था उसकी आवाज़ तो उन्होंने खैर ख़त्म कर दी, जो उसमें कोई खड़क या वाइब्रेशन आ रही थी। लेकिन फिर जो राइट वाला था इसमें भी हमने कहा इसमें थोड़ी बहुत है तो इसको भी चेक कर लें। तो इसको जब इन्होंने खोला है ना, तो खोलने के बाद थोड़ी सी आवाज़ जो लाइक पहले थोड़ी कम थी वो भी अब आना शुरू हो गई ज़्यादा। अभी आप देखें, ये आप देखें लाइक ये कोई अजीब सा इसमें अच्छा अजीब सा कोई सिनेरियो बन रहा है। और इतनी कोई वो खुद क्लेम करते हैं कि उनकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, इतना हार्ड प्लास्टिक है ना, प्रॉपरली इसमें पैकिंग अच्छी की हुई है इन्होंने कि हम लोग कहें कि पैकिंग लाइक हार्ड प्लास्टिक है और वो खड़कता है, बॉडी के साथ लगता है जैसे खड़कता है। सो ये तो आप प्रॉपर इसका सोल्यूशन नहीं निकला। तो अब मेरे ख्याल से इसको डंपलिंग शीट जो होती है प्रॉपरली वो लगानी पड़ेगी। बट अगेन ये है कि उन्होंने पैसे की कोई भी नहीं लिए, वारंटी में है ज़ाहिर है गाड़ी। बट ये है कि मेरा जो मसला था, प्रॉब्लम था, वो 100% सॉल्व नहीं हुआ। एक साइड वाला बेस्ट हो गया, ठीक हो गया, बट राइट साइड वाला जो है स्पीकर वो भी शोर कर रहा है। सो इसका अब हल आप लोगों ने मुझे बताना है कि क्या इनमें स्पीकर्स पूरे चेंज किए जाएं, क्योंकि मेरे जहन में ऐसा है कि अगर हम लेट सपोज स्पीकर चेंज कर भी लेते हूँ बट खड़क तो ये दरवाज़ा गत्ता रहा है ना, जिसको कहते हैं इनर साइड वाला गत्ता। सो इसका क्या सोल्यूशन होगा? फिर नए स्पीकर्स जब लगेंगे, हैवी JBL के लग गए, जो भी लग गए, तो उसके बावजूद इसने फिर भी खड़कना है। सो समझ नहीं आ रहा कि क्या किया जाए और क्या नहीं। बट अगेन जो भी है आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा। तो आज की वीडियो यहाँ पे एंड करते हैं। सो अपना ख्याल रखिएगा, बहुत जल्द मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।